Hello guys, welcome to OTS. I am Ayush Bhadauria. Now this video is the continuation of our NCERT series in which I have embarked the NCERT of class 6th. Okay, so in the previous video I have pursued chapter number 1st from the NCERT of history of class 6th. Now in this video I shall be continuing with chapter number 2nd of 6th class NCERT of history. Okay, so the main points of the chapter of the second chapter in that NCERT, the terms which are important, I have written them on the board. Now I shall be delineating you one by one the definition and the importance of each term as given in the chapter. Remember guys, in this video I shall be inside the periphery of the NCERT. The information outside the periphery of NCERT, I shall not be giving it that in this video. This video is solely within the periphery of NCERT. Okay, so let's get started. Now, first term is civilization. Now, what is civilization? Civilization is basically the summation of different groups or the different settlements within a territory. In this case, the Indian subcontinent. The different cultures, the different people which were settled down in different areas of our subcontinent, the summation of all that, it is termed as civilization. Civilization, hum log aaj unko bol rahe hain, wo ye nahi bolte the ki we are a civilization. Okay, we are calling them a civilization because we have found that at the same time, different kind of people with different cultures are living at varied places within the same territory, that is the Indian subcontinent. So the summation of all those cultures, that can be termed as civilization. Okay, now for example, Megalithic in down south and in some parts of Rajasthan. Okay, then our culture which was prolonged in at the Indus river, civilized Indus river tributaries. Okay, then another culture which was in the northeast, then another one which was in Suleiman and Kitha ranges, then in Burjahao in Mehrgarh. Okay, so summation of all those culture, it is termed as civilization. Now second term, Paleolithic, Mesolithic and Neolithic. Now what is this? What is the definition of Paleolithic, Mesolithic and Neolithic? See, we have distributed the time, okay, in as per our convenience, as per the convenience of history. So when earth was formed, that is 2 million years ago till 12,000 years ago, that time is termed by historians and archaeologists as Paleolithic or prehistory, as there are no written evidence found. The only evidence of these times are tools, okay, the stone tools and the the remains of skulls of the people living at that time. Okay, so from 2 million years ago to 12,000 years ago, the time defined is Paleolithic. Then Mesolithic. Mesolithic is basically a transient period between Paleo and Neo. Mesolithic is basically between 12,000 to 10,000. Okay. Now Neolithic, from 10,000 BCE to zero. Now what is zero? Zero is defined as Anno Domini when Jesus Christ was born. So that is defined as zero. After that 1 CE. Then 2 CE, then today we are living, आज हम लोग रह रहे हैं 2022 में, तो it will be written as 2022 CE, okay? So उस हिसाब से 10,000 साल BCE से zero, that is neutral point, वहां तक का जो time frame है, वो time period है, उसको Neolithic define किया जाता है. So I hope you must have understood what is Paleolithic, Mesolithic and Neolithic, okay? Now another term is tools. Now what were the tools which were used by men and for what purposes in Paleolithic time, in Mesolithic time and Neolithic times? Now tools in Paleolithic were only used to hunt down the animals, okay, to hunt down the grasses for eating. Now animals, for grasses, for such circumstances tools were used by the men at that time, during Paleolithic and at that time. Okay, so
Those tools were very large, were enormous, as the scientific temperament of men at that time was not too developed. So the tools were not very sharp, not very crystal or shiny. Rather, they were huge boulders or maybe large one. Then as time passed, that is in Mesolithic and Neolithic, the quality of tools augmented. In Neolithic times, the tools used were microliths with sharp edges. Cause Neolithic time में क्या हुआ था कि आदमी को जो उस समय था domestication का concept जो था वो समझ में आ गया था. Okay, so tools जो use किए जाते थे उस time वो sharp objects, sharpen तो थे but इतने भारी नहीं थे. Man also domesticated the grasses and the crop at that time. So जब हम किसी पेड़ को काटेंगे, किसी crop को लेंगे, तो tool इतना भी sharp नहीं होना चाहिए, इतना भी रफ नहीं होना चाहिए जो पूरा पेड़ उखाड़ ले जाए या उसकी रूट्स भी निकाल ले, सो दैट वो आगे के लिए ग्रो ना कर पाए. ओके, सो टूल्स वर मेड इन सच अ वे के जो बर्ड्स हैं, जो वहां जो आउटकम है उस प्लांट का, वो तो निकाल लेते थे बट रूट्स इंटैक्ट रहती थी, वो पेड़ जो है वो सही रहता था ताकि वो नेक्स्ट ईयर फिर से जो है क्रॉप्स दे और उसको डोमेस्टिकेट किया जा सके. ओके, सो दिस वॉज द स्टोरी ऑफ टूल्स. Now sights. Sights are very important. Sights direct पूछ दी जाती हैं NDA exam में, CDS exam में, किसी भी exam में. Sights किसी भी exam में direct पूछ दी जाती हैं. So chapter number 2 में जो sights important दे रखी हैं, Paleolithic की जो sights दे रखी हैं, वो दे रखी है हुंसी, एक दे रखी है कुरनूल. दोनों कर्नाटक में हैं, हुंसी एंड कुरनूल. Direct question आएगा ये आपको कि हुंसी site जो है वो कहाँ पर थी या फिर हुंसी site किस period को belong करती है. Okay? Now Mesolithic की जो sites थी वो डाउन साउथ मिलेंगी आपको. ऑल्सो एक कल्चर था मेगालिथिक कल्चर. मेगालिथिक कल्चर मींस आयरन का इस्तेमाल. ओके, मेगा मींस आयरन. तो मेगालिथिक कल्चर में लोग आयरन का इस्तेमाल करने लगे थे. वही मैंने आपको बताया था ना कि डिफरेंट कल्चर्स एक ही टाइम पे डाउन साउथ में लोग आयरन का इस्तेमाल कर रहे थे और ऊपर आयरन का इस्तेमाल नहीं हो रहा था उस समय. ओके, सो जो मेगालिथिक की साइट्स हैं वो है आदि चंदनलूर. ओके, एंड वन मोर साइट ऑफ मेगालिथिक इज पयमपली. ओके, तो ये हो गई पेलोलिथिक की साइट्स हो गई. पेलोलिथिक की एक साइट और दे रखी है भीमबेटका. भीमबेटका जो कि एमपी में है, वो और उसके और भी इंपॉर्टेंस है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा. बट पेलोलिथिक की साइट्स हो गई तीन, देन मेगालिथिक की दो हो गई, देन न्यूलिथिक. न्यूलिथिक की काफी सारी साइट्स दे रखी है सेकंड चैप्टर में. 2000 स्टार्टिंग फ्रॉम जम्मू कश्मीर रीजन बुलझाव, देन मेहरगढ़. मेहरगढ़ इस चैप्टर में आगे भी दे रखा है, डेलिनेट किया गया मेहरगढ़ को. बुरजुआ, देन मेहरगढ़, देन सेंट्रल इंडिया में अगर आप आ जाओगे न्यूलिथिक की साइट्स देखने के लिए, तो जो साइट्स हैं न्यूलिथिक की सेंट्रल इंडिया में, दाउजली हडिंग वो भी एक साइट हो जाएगी न्यूलिथिक की. ओके, सो ये साइट्स दे रखी हैं न्यूलिथिक की चैप्टर नंबर सेकंड में. ओके, नाउ नेक्स्ट टर्म इज हाँ भीमबेटका. As I have told you earlier, भीमबेटका की और भी इंपॉर्टेंस है. भीमबेटका जो साइट है वो पैलोलिथिक की भी है, मेसोलिथिक की भी है, न्यूलिथिक की भी है. मध्य प्रदेश में मिली है ये साइट. भीमबेटका में केव है, उसमें पेंटिंग्स मिली हैं ऑफ पैलोलिथिक पीरियड. उन पेंटिंग्स में जो कलर किया गया है वो भी एक इंपॉर्टेंट है, वो आगे चैप्टर्स में आएगा तब मैं आपको बताऊंगा. और जो पेंटिंग है वो ये बताती है कि उस टाइम का आदमी कम्युनिकेट कैसे करता था और वॉट वॉज दी सोसाइटी टाइप. वो पेंटिंग्स में वुमेन आर इनफैक्ट ऑल्सो शोन हंटिंग. सो मेन एंड वुमेन में इक्वालिटी थी, इगेलिटेरियन सोसाइटी थी. ओके, पीपल आर शोन हंटिंग, दैट मींस वो हंटर्स थे और गैदरर्स थे, ये भी साफ होता है. देन डिफरेंट कलर्स आर यूज्ड, दैट मींस उनको ये नॉलेज थी कि किस चीज से कौन सा कलर निकलेगा. कलर्स कैसे थे वो मैं आपको आगे बताऊंगा जब आगे चैप्टर्स में आएगा वो. ओके, नाउ अगेन फायर. द मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कवरी ऑफ एंशियंट पीरियड, इट should be undoubtedly fire. अब fire किस period में हुई थी? Fire actually Paleolithic time पर discover की गई थी. Fire के evidence कहाँ हैं? कुरनूल में एक cave में ash के traces मिले हैं. तो हम मानते ये हैं as per NCERT कि fire जो discover हुई थी वो Paleolithic site में हुई थी और उसका evidence कुरनूल में मिला है जहाँ पर ash के traces मिले हैं. Okay? So these were the important points from the chapter. अब मैं आपको एनसीईआरटी जो
एक्सरसाइज है चैप्टर नंबर 2 के बाद में वो बताऊंगा। बिफोर दैट देयर इज अ साइट कॉल्ड कैटल हुयूक, CATAL कैटल हुयूक, HUYUK। ये एक न्यूलिथिक साइट है जो टर्की में मिली है, इंपॉर्टेंट न्यूलिथिक साइट जो टर्की में मिली है। सिंस एनसीईआरटी में दे रखा है तो आपके एग्जाम में आ सकता है और आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, कैटल हुयूक अ साइट फ्रॉम टर्की और न्यूलिथिक साइट है। यहां पर सीरिया से और भी मिडिल ईस्ट से जो काफी इंपॉर्टेंट स्टोन्स हैं वो मिले हैं। ओके, सो ये एनसीईआरटी में दे रखा है और ये आपके एग्जाम में आ सकता है, तो दिस इज इंपॉर्टेंट। नाउ लेट्स टेक अ लुक एट द एक्सरसाइज। जो पहला फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में दे रखी है एक्सरसाइज, जो पहला फिल इन द ब्लैंक है वो क्या है, हंटर्स एंड गैदरर्स चूज टू मूव अवे फ्रॉम द केव्स फॉर व्हाट रीजंस। हंटर्स एंड गैदरर्स केव से बाहर दूसरी जगह सेटल क्यों होने जाते थे। सी, रिवर्स जो होती हैं वो पेरिनियल होती हैं, उस टाइम की जो रिवर्स थी वो पेरिनियल थी, हो सकता है पेरिनियल रिवर्स हो, सीजनल रिवर्स हो, पानी खत्म हो गया हो इस वजह से मूव किया हो। सेकेंड वन, वहां पर जो एनिमल्स हैं वो खत्म हो गए हो या एनिमल्स मूव कर गए हो, तो सिंस एनिमल्स मूव कर गए तो आदमी के पास खाने के लिए कुछ बचा नहीं, बिकॉज पीपल वर हंटर्स एट दैट टाइम, सो उनकी वजह से मूव करना पड़ा हो, या फिर कोई कैलेमिटी आ गई हो, मे बी पानी खत्म हो गया हो, ओके समथिंग लाइक दैट, उस वजह से मूव किए हो। सो दीज कैन बी डिफरेंट ऑप्शंस एंड डिफरेंट फैक्टर्स जो एनसीईआरटी में दे रखे हैं, व्हाई एनिमल मूव्ड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एट दैट टाइम। सेकंड दे रखा है, ग्रासलैंड डेवलप्ड ऑन अर्थ एट विच टाइम। नाउ सी, न्यूलिथिक जो टर्म है, एक हिस्टोरियन हुए हैं एंड अ थिंकर ऑल्सो, गॉर्डन चाइल्ड, ही डिफाइंड न्यूलिथिक एज अ रिवॉल्यूशन। क्यों? क्योंकि न्यूलिथिक के टाइम जो एनवायरमेंट था वो थोड़ा गर्म हो गया था, उसकी वजह से न्यू ब्रीड ऑफ एनिमल्स आ गई थी, शीप, गोट, डॉग, कैटल, जेमू, ये सब जो एनिमल थे ये न्यूलिथिक के टाइम पे ज्यादा आ गए थे। इनफैक्ट फिश हंटिंग भी न्यूलिथिक के टाइम पे इन द एरियाज ऑफ कश्मीर इंपॉर्टेंट ऑक्यूपेशन हो गया था। सो न्यूलिथिक में एनिमल्स, क्योंकि एनवायरमेंट चेंज हुआ था, ओके और जो न्यू लाइफ थी, न्यू ऑर्गेनिज्म था, उसके लिए जो एम्बियंस था वो प्रोलिफिक था, तो ग्रासलैंड्स भी डेवलप हुए थे। सो वही सो पूछा गया है कि ग्रासलैंड्स किस टाइम डेवलप हुए हैं। सो सिंस एटमॉस्फेयर बदला था, थोड़ी गर्मी हुई थी धरती पर, डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स उस वजह से आए थे, एटमॉस्फेयर डेवलप हुआ था पूरी तरीके से, आइस एज खत्म हुई थी, ओके सो उस वजह से ग्रासलैंड्स भी डेवलप हुए थे न्यूलिथिक टाइम में। ओके, नाउ नेक्स्ट इज, Why do people who grow crops have to stay in the same place? जिन लोगों ने क्रॉपिंग शुरू करी थी वो एक ही जगह क्यों रहते थे? लॉजिकल क्वेश्चन है, सिंपल है, आपने क्रॉप ग्रो करी तो आप वहां पर क्यों रहेंगे? आपने क्रॉप ग्रो करी, आपने जो टूल्स बनाए थे उनसे हर साल हार्वेस्ट किया आपने वो क्रॉप, अब हर साल वो क्रॉप आपको फसल देती है। क्रॉप्स हैं तो एनिमल्स भी होंगे, आपने उस टाइम के आदमी ने एनिमल्स भी जो है डोमेस्टिकेट किए थे, ओके अब खाने का वो जो खाते थे क्रॉप्स वो एक ही जगह है, उनके डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स भी एक ही जगह हैं, तो वो दूसरी जगह मूव क्यों करेंगे? नहीं करेंगे ना, दे स्टार्टेड लिविंग सेटल्ड लाइफ। तो जो सेटल्ड लाइफ हम लोग हैं, हम लोग एक जगह रहते हैं, दूसरी जगह शिफ्ट क्यों नहीं करते बार बार? बिकॉज वी लिव अ सेटल्ड लाइफ। सो वर दे आर ऑल्सो लिविंग अ सेटल्ड लाइफ, क्योंकि क्रॉप सिस्टम शुरू हो गया था, डोमेस्टिकेशन शुरू हो गया था, तो एक सेटल्ड लाइफ शुरू हो गई थी। So, उन्होंने एक जगह दूसरी जगह मूव नहीं किया और वहीं पर अपना सिविलाइजेशन, अपना कल्चर बनाया। ओके, नाउ अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाई डू आर्कियोलॉजिस्ट थिंक दैट मेनी पीपल हु लिव्ड इन मेहरगढ़ वर हंटर्स टू स्टार्ट विद एंड दैट हर्डिंग बिकेम मोर इंपॉर्टेंट लेटर। मेहरगढ़ एक साइट है, उसका मैं आपको डिटेल दे देता हूं पूरी। एक्चुअली
मेहरगढ़ जो साइट है वो बोलान पास है जो अफगानिस्तान के लिए जाता है, वहां पर साइट पाई गई थी। न्यूलिथिक साइट है, जम्मू कश्मीर एरिया में है। इंपॉर्टेंस क्या है उसकी, बोलान पास मैंने लोकेशन बता दी। वीट एंड बाजरे के जो एविडेंस है न्यूलिथिक टाइम्स में वो मेहरगढ़ से मिले हैं। इसका मतलब मेहरगढ़ इन स्टार्टिंग जो साइट बनी थी वो हंटर्स एंड गैदरर्स उसको डोमिनेट करते थे, बट विद टाइम सिंस वहां वीट एंड बार्ले के एविडेंस मिले, इसका मतलब वहां पर क्रॉप ग्रोइंग होती थी। क्रॉप ग्रोइंग होती थी तो सेटलमेंट होगा, इसका मतलब वहां पर खुद का कल्चर, खुद की एक छोटी सिविलाइजेशन थी, लोग रहते थे। ऑल्सो फिश हंटिंग वॉज इंपॉर्टेंट इन मेहरगढ़। सो मेहरगढ़ के चार पॉइंट्स हो गए, नियर बोलन पास सेकेंड, वीट एंड बार्ले थर्ड, फिश हंटिंग फोर्थ, सेटल्ड लाइफ। नाउ एड वन मोर पॉइंट इन दैट, मेहरगढ़ में जो हाउसेस पाए गए हैं उस टाइम के वो एटलीस्ट फोर कंपार्टमेंट के हाउसेस थे। क्या थे? फोर कंपार्टमेंट के हाउसेस थे। सो ये फाइव पॉइंट्स हो गए हैं मेहरगढ़ के जो सेकंड चैप्टर में दिए गए हैं एनसीईआरटी में। ओके, नाउ यही इंपॉर्टेंट था सेकंड चैप्टर में जो एनसीईआरटी में दे रखा था। इन अनदर वीडियो आई शैल स्टार्ट विद चैप्टर 3 ऑफ क्लास 6 एनसीईआरटी, और इसी तरीके से आपकी सारी एनसीईआरटीज खत्म कर दी जाएंगी विद टाइम। ओके, सो होप यू हैव लर्न समथिंग न्यू इन दिस वीडियो। आई शैल मीट यू इन अनदर वन। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद।